हेलो दोस्तों, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल एसपी देसी दवा में। मेरा नाम सोवित पवार है और आज मैं आपके लिए एक ऐसा काढ़ा लेके आया हूँ जो आपकी सर्दी और जुकाम को कुछ ही घंटों में ख़त्म कर देगा। जैसे कि आप सभी जानते हैं कि सर्दी जुकाम बहुत ही पेनफुल होता है और हमारी पूरी बॉडी और सर में बहुत दर्द भी कर देता है, जिससे हमें बुखार जैसा लगने लगता है और हम चिड़चिड़े हो जाते हैं। तो आइए इस बीमारी से छुटकारा पाने के लिए मैं आपको एक काढ़ा तैयार करना बताऊंगा। लेकिन उससे पहले दोस्तों, अगर आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल में मैं आपके लिए ऐसी आयुर्वेदिक और घरेलू देसी दवाइयाँ लेके आता हूँ जो आपके लिए बहुत ही फायदेमंद साबित होती है। तो आइए मैं बताता हूँ कि कैसे ये काढ़ा तैयार होता है। आप आधा गिलास या 1 कप पानी लीजिए और उसमें 4 छोटी इलायची डाल दीजिए, 8 बड़ी पत्तियाँ तुलसी की और एक छोटा टुकड़ा सूंठ कूट कर डाल दीजिए। 8 से 10 काली मिर्ची, स्वाद अनुसार चीनी उसमें डाल दें और अच्छे से उसको पका लीजिए। और ये विधि आपको रात को ही करनी है। उसको छान लीजिए और कंबल में बैठकर उसको धीरे धीरे चाय की तरह पिए। और याद रहे कि आपको कंबल से बाहर नहीं निकलना है, क्योंकि इसको पीते ही आपको बहुत तेज पसीना आएगा और उसी पसीने से आपकी जो बीमारी है खत्म हो जाएगी। दूसरी विधि दोस्तों, अगर आपको ज़्यादा ही नज़ला हो रहा है तो आप पानी उबाल लीजिए, उसमें विक्स डाल दीजिए और अपने सर पर एक कपड़ा ढक लें और उसकी भाप लें। उससे क्या होगा कि आपका नज़ला और गला एकदम क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक एंड शेयर कीजिए और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। धन्यवाद।